जूम कर पड़ता ना। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे टेक्नो पोवा 2 का जो आवाज़ है बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। तो कैसे किया है मैंने, आइए जान लेते हैं। तो दोस्तों 2 मिनट के अंदर आप खुद ही घर में बैठकर ये काम कर सकते हैं। बिल्कुल ईज़ी है, किसी उस्ताद के पास जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप खुद ही ये काम कर सकते हैं। आपके अगर फ़ोन का साउंड प्रॉब्लम है तो आप बिल्कुल आसानी से ये कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कैसे किया मैंने ये सब। इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल तरीक़ेकार बताऊँगा। तो इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों बेसिकली टेक्नो पोवा की जो स्पीकर जाली है इसका जो सुराख है बहुत बारीक है। तो क्या करना है, आपने सुई की मदद से आपने इसकी सुराख को थोड़ा बड़ा कर देना है। उसके बाद इसका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। Sumum ka pagtan. Zoom ka pagtan na. तो दोस्तों इसी तरह से आप अपने टेक्नो पोवा 2 की आवाज़ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो यही था आज का हमारा वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।